आज मैं आप लोगों को एक ऐसी ब्रीदिंग एक्सरसाइज बताऊंगी जिसको करके आप अपने खराटों की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोनों हाथों को इस तरह अपनी नीज पे रख दें और सांस लेते हुए आपको खराटे की आवाज़ निकालनी है। इस तरह से, और फिर उसको सांस को रोकते हुए आपको आपकी जो चिन है उसको इस तरह से चेस्ट पे लगाना है। होल्ड फॉर 10 सेकेंड्स। देन आपको अपने राइट थंब से राइट नोस्ट्रिल को बंद करते हुए अपनी सांस को लेफ्ट नोस्ट्रिल से छोड़ना है। इसको आपको दिन में 3 बार रिपीट ज़रूर करना है। इसे करने से आपके खराटों की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी।